सो ये गाइस वेलकम बैक टू माय अनदर मिनी ब्लॉग। तो देख सकते हो हम दोस्तों पूरे मिल को जा रहे थे वाटरफॉल्स के लिए मज़े करने के लिए। संडे था गाइस, मज़े करने के लिए जा रहे थे। देखो कितना बारी व्यू एंजॉय कर लेते, गाड़ियों से जा रहे थे। व्यू देख सकते हो गाइस कितना ब्यूटीफुल है। वाओ ब्यूटीफुल। टूरिस्ट लोग भी बहुत आए थे गाइस, देख सकते हो बहुत जने टूरिस्ट आए थे उधर से इधर से। हम थोड़ा नीचे गए थे गाइस और थोड़ा व्यू देखने के लिए, फिर थोड़ा मस्ती करे, फिर घर को निकल गए। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो।